बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज आपके लिए लाया हूँ बेहतरीन वीडियो जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये बहुत ही अच्छी वीडियो है, बेहतरीन है। ये मेरे पास एक पावर बैंक है, ठीक है दोस्तों। इसको अब लगाएंगे हम देसी जुगाड़ के तरीके से इसको बनाएंगे। ये मेरे पास इसका सर्किट है ओरिजिनल जो इसमें लगा हुआ था, ठीक है दोस्तों। ये देखें जी, इसका सर्किट जो है मैंने रिमूव कर दिया है। ये इसका सर्किट है, इसको मैंने रिमूव इसलिए किया है क्योंकि ये ख़राब हो गया है। इसको लगा है झटका चार्जिंग का, तो इसका जो ऐसी होते हैं वो जल गए हैं। दो ऐसी हैं इसके, एक ऐसी ये जला हुआ था, इसको मैंने किसी और पावर बैंक के साथ रिप्लेस किया है, तो फिर भी ये काम नहीं कर रहा था। तो एक और ऐसी छोटा था यहाँ पर, ये भी ख़राब था, जला। ये ऐसी था, ये हमारे पास ऐसी अवेलेबल नहीं था, तो इसी वजह से ये सर्किट जो है वो ख़राब हो गया, नकारा हो गया है। तो इसको मैंने रिमूव कर दिया है, ठीक है दोस्तों। ये जो पावर बैंक है, इसकी जो अंदर जो बैटरी थी, इसके अंदर जो बैटरी थी बड़ी वाली, वो बिल्कुल ठीक थी, ओके थी, ठीक है दोस्तों। अगर आपके पास भी ऐसा कोई मसला है, आपके पास अगर कोई पावर बैंक है जो बिल्कुल काम ना कर रहा हो, चार्जिंग ना कर रहा हो मोबाइल को, तो आपने उसे फेंकना नहीं है, आपने उसे ज़ाया नहीं करना, आपने उसको बनाना है देसी जुगाड़ के तरीके से। वो मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में। तो मेरे पास दो पावर बैंक थे, दोनों ख़राब थे, तो इसको मैंने दो बैटरी जो हैं उसको दोनों को इकट्ठे जोड़ दिया है। एक बैटरी जो है इसकी अपनी थी पावर बैंक की ओरिजिनल जो इसके अंदर है, और दूसरी बैटरी जो मेरे पास एक और पावर बैंक था उसकी मैंने निकाल दी यहाँ से, ठीक है दोस्तों। आपने करना क्या है, जो ओरिजिनल बैटरी है इसके अंदर वो और आपने रहने देनी है, ठीक है दोस्तों। तो ये जो है इसकी जगह मैंने एक और सर्किट लिया है मार्केट से, जो आपको मिल जाएगा 100 से 200 रुपये में, ठीक है दोस्तों। ये मेरे पास सर्किट था, मैंने इसको जोड़ दिया है। इसको मैंने कैसे जोड़ा है यह मैं आपको बताऊंगा, आपने ध्यान से इसको देखना है। आप इसको अपने घर में भी बना सकते हैं। आपको ये जो है पावर बैंक नई ख़रीदने की, नई लेने की ज़रूरत नहीं है, आप इसी को बना सकते हैं। वो कैसे बनाएंगे, इसके अंदर जो बैटरी है उससे मैंने दो तारें निकाली हैं, ठीक है दोस्तों। आपके पास ये वाली तार होनी चाहिए, ये चार्जर की तार है, ये ख़राब हो गया था चार्जर, उससे मैंने निकाली है। ये आपके पास ये तार होनी चाहिए। तो दूसरा आपके पास ये होना चाहिए, एल्फी रॉड चाइना का है, ये आपके पास होना चाहिए। उसके बाद आपके पास ये ब्लेड होना चाहिए जिससे आप तार को काट सकें, या आपके पास ये वाली कैंची होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। मैंने ऐसी दो तारें अंदर से निकाली हैं, एक जमा की थी, एक नफ़ी की थी, ठीक है जी। ये देखें, मैंने यहाँ से इसको काट लिया है, दो तारें ली हैं, ये देखें। इसको मैंने आपस में जोड़ दिया है, कली से इसको मैंने आपस में जोड़ दिया। ये मैंने एक तार कर दिया है, एक लगा दिया जमा के ऊपर अंदर बैटरी में, और दूसरी जो है वो मैंने लगा दी है मनफी पॉइंट के ऊपर, ठीक है दोस्तों। ये दो तारें आपको नज़र आ रही हैं, ये देखें, ये एक ही तार है, इसको मैंने जोड़ दिया आपस में। अंदर भी बैटरी है, बाहर भी बैटरी है। अंदर का जो जमा का पॉइंट था वो मैंने बाहर की बैटरी के साथ जोड़ दिया, जमा के पॉइंट के साथ। और अंदर जो नफ़ी का पॉइंट था बैटरी का, उसको मैंने बाहर की बैटरी जो है मैंने लगाई है, उसके साथ मैंने जोड़ दिया है, ठीक है दोस्तों। आप अंदर की जो बैटरी है उसको डायरेक्ट भी इसी सर्किट के साथ जोड़ सकते हैं। मेरे पास एक्स्ट्रा बैटरी थी, मैंने इसे ज़ाया होने से बचाया, इसको मैंने भी साथ लगा दिया है। आपने करना क्या है, इसके दो पॉइंट होते हैं सर्किट के, पावर बैंक के। ये देखें, ये दो पॉइंट हैं, एक जमा का है, आपको नज़र आ रहा है, ये लिखा हुआ है BAT बैट पॉजिटिव जमा। ये दूसरा है BAT बैटरी नफ़ी लिखा हुआ है।
इसी तरह इसी सर्किट के ऊपर भी 2 पॉइंट हैं। ये देखें, ये जमा का पॉइंट है लिखा हुआ है, ये मनफी का पॉइंट है। ठीक है दोस्तों, इसको मैंने जोड़ दिया है। इसके नीचे जो है मैंने ये ग्लू लगा दी है, ये एल्फिया जो है चाइना की राड जो है ये मैंने लगा दिया है इसको अच्छे तरीके से। ये देखें, इसके नीचे भी लगा दिया है, इसकी साइड से भी लगा दिया है, यहाँ भी लगा दिया है, ताकि ये चार्जर लगाते वक्त ये हिल ना जाए, ख़राब ना हो जाए या टूट ना जाए। इस साइड से भी मैंने इसको लगा दिया है। ठीक है दोस्तों, अब मैंने इसको जोड़ दिया। इसकी बैटरी को जो है, जो जमा का पॉइंट था वो मैंने जमा के साथ जोड़ दिया है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि इसका जमा का जो है यहाँ पर पॉइंट है, ये नफ़ी का है, इसको यहाँ पर नहीं लगाएंगे। जमा का पॉइंट हम पावर बैंक के बोर्ड के साथ जमा के साथ लगाएंगे। ये जो है ये नफ़ी वाला पॉइंट था, इसको मैंने क्या किया है, ये देखें, ये नीचे से तार आ रही है, ये देखें, ये नफ़ी के साथ मैंने इसको जोड़ दिया है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको पता नहीं है कि जमा का पॉइंट कौन सा है या नफ़ी का पॉइंट कौन सा है, आपको समझ नहीं आ रही, तो आपके पास ये एक छोटी सी लाइट है, ये होनी चाहिए। इसके ज़रिए आप बैटरी की जमा और मनफी मालूम कर सकते हैं। ये देखें, ये बैटरी है, इसके 2 पॉइंट हैं। मैं इसको लगाऊंगा, ये देखें, ये ऑन नहीं हुई। ठीक है जी, अब मैंने इसको उल्टा किया है, अब यहाँ पर लगा है, 2 पॉइंट मिलाएं आपस में। ये देखें जी, ये ऑन हो गई है। इसका मतलब है ये वाला हमारा पॉइंट जो है बैटरी का, ये मनफी का है, ये जमा का है। ठीक है दोस्तों, इसी तरीके से आप इसको बना सकते हैं। आप अपने घर में भी इसको बना सकते हैं। आपने बैटरी इसकी पावर बैंक की है जो इसको ज़ाया नहीं करना, इसके साथ आप 10 बैटरियाँ भी अटैच कर सकते हैं। जितनी ज़्यादा बैटरियाँ होंगी उसकी उतनी ज़्यादा आप मोबाइल चार्ज कर सकेंगे। तो दोस्तों, इसको चेक करेंगे कि ये, सबसे पहले इसको चेक करेंगे कि ये चार्जिंग कर रहा है या नहीं कर रहा। इसको मैंने बनाया है, ये देखें, ये चार्जिंग कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अब ये 60% इसकी चार्जिंग है। तो अब इसकी आउटपुट चेक करेंगे कि ये मोबाइल को भी चार्ज करता है या नहीं करता। अब ये डाटा केबल लगाएंगे। ये देखें जी, मैंने इसको लगाया। अब इसको मोबाइल लगा के चेक करते हैं, ये देखते हैं कि मोबाइल हमारा चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा। ये देखें, ये देखें जी, मोबाइल हमारा बिल्कुल चार्ज हो रहा है। ठीक है दोस्तों, ये बिल्कुल ओके है। इसी तरीके से आप अपने पावर बैंक को ख़ुद भी सेट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को फॉलो कर लें, सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी करें। शुक्रिया।